अस्सलामुअलैकुम। 8 फरवरी फैसलाबाद लाहौर कराची रेलवे स्टेशन की ट्रेन डिटेल बताएंगे इस वीडियो में। वीडियो को आखिर तक देखिएगा, मिस ना कीजिएगा। कौन कौन सी गाड़ी कितनी लेट है, क्या क्या एक्सपेक्टेड डिपार्चर होंगे। तो पहले बताते हैं जी फैसलाबाद रेलवे स्टेशन की ट्रेन डिटेल। फैसलाबाद से पहली गाड़ी रहमान बाब एक्सप्रेस पेशावर, पिंडी, हाफजाबाद, वज़ीराबाद जाने के लिए 47 अब 8:45 पे डिपार्चर करेगी फैसलाबाद स्टेशन से। 41 अब कराक्रम एक्सप्रेस फैसलाबाद से लाहौर जाने के लिए 9:10 पे रवाना होगी। 28 डाउन शालीमार एक्सप्रेस फैसलाबाद से कराची जाने के लिए वाया मुल्तान, राइट टाइम 9:40 पे रवाना होगी। पाकिस्तान एक्सप्रेस 45 अब पिंडी, हाफजाबाद, वज़ीराबाद जाने के लिए फैसलाबाद स्टेशन से 11:45 पे रवाना होगी। उसके बाद मिल्लत एक्सप्रेस 17 अब फैसलाबाद से लाला मूसा सरगोदा जाने के लिए दोपहर 2 बजे रवाना होगी। पाकिस्तान एक्सप्रेस 46 डाउन फैसलाबाद से कराची वाया मुल्तान दोपहर 1:30 पे राइट टाइम डिपार्चर करेगी। गौरी एक्सप्रेस फैसलाबाद से लाहौर जाने के लिए दोपहर 3:30 पे रवाना होगी। कराक्रम एक्सप्रेस 42 डाउन फैसलाबाद से कराची जाने के लिए शाम 5:35 पे रवाना होगी। 18 डाउन मिल्लत एक्सप्रेस फैसलाबाद से कराची जाने के लिए शाम 5:50 पे राइट टाइम डिपार्चर करेगी। रहमान बाबा एक्सप्रेस 48 डाउन फैसलाबाद से कराची जाने के लिए वाया मुल्तान, राइट टाइम 9:40 पे चलेगी रात को। शालीमार एक्सप्रेस 27 अब फैसलाबाद से लाहौर जाने के लिए रात 11:30 पे राइट टाइम डिपार्चर करेगी। बदर एक्सप्रेस 111 फैसलाबाद से लाहौर जाने के लिए सुबह 5:45 पे राइट टाइम डिपार्चर करेगी। लाहौर स्टेशन की ट्रेन डिटेल बताते हैं। लाहौर से पहली गाड़ी फरीद एक्सप्रेस सुबह 6 बजे रवाना होगी, राइट टाइम डिपार्चर करेगी। उसके बाद शालीमार एक्सप्रेस सुबह 7:10 पे रवाना होगी 28 डाउन लाहौर स्टेशन से। खैबर मेल एक्सप्रेस 7:50 पे रवाना होगी लाहौर स्टेशन से। अल्लामा इकबाल एक्सप्रेस सियालकोट से सुबह 7 बजे रवाना होके लाहौर स्टेशन से डिपार्चर करेगी 12:10 पे। 8 डाउन तेज़गाम एक्सप्रेस पिंडी से सुबह 8 बजे चलेगी, राइट टाइम डिपार्चर करेगी और लाहौर स्टेशन से दोपहर 1:45 पे राइट टाइम डिपार्चर करेगी। 42 डाउन कराक्रम एक्सप्रेस लाहौर से राइट टाइम दोपहर 3 बजे रवाना होगी। पाक बिज़नेस एक्सप्रेस लाहौर स्टेशन से शाम 4:30 पे राइट टाइम डिपार्चर करेगी। कराची एक्सप्रेस शाम 6 बजे राइट टाइम चलेगी लाहौर स्टेशन से। अवामी एक्सप्रेस पेशावर से सुबह 7 बजे रवाना होगी, राइट टाइम चलेगी और लाहौर स्टेशन से शाम 6:55 पे राइट टाइम चलेगी लाहौर स्टेशन से। ग्रीन लाइन मागला से शाम 3 बजे राइट टाइम चलेगी और लाहौर स्टेशन से 8:50 को रात 8:50 डिपार्चर करेगी, राइट टाइम लाहौर स्टेशन से। लाहौर से आखिरी गाड़ी मियाँ वाली एक्सप्रेस रात को 9:10 पे रवाना होगी, राइट टाइम चलेगी। कराची रेलवे स्टेशन की ट्रेन डिटेल ये है कि सुबह 6:35 पे हज़ारा एक्सप्रेस राइट टाइम चलेगी कराची स्टेशन से। उसके बाद 6:45 पे शालीमार एक्सप्रेस 27 अब राइट टाइम चलेगी कराची स्टेशन से। 7:30 पे राइट टाइम चलेगी फरीद एक्सप्रेस कराची स्टेशन से। रहमान बाबा एक्सप्रेस 47 अब दोपहर 12 बजे राइट टाइम चलेगी कराची स्टेशन से। 45 अब पाकिस्तान एक्सप्रेस दोपहर 2 बजे राइट टाइम चलेगी कराची स्टेशन से। कराक्रम एक्सप्रेस 41 अब दोपहर 3 बजे राइट टाइम चलेगी कराची स्टेशन से। अल्लामा इकबाल एक्सप्रेस दोपहर 3:30 पे राइट टाइम चलेगी कराची स्टेशन से। पाक बिज़नेस एक्सप्रेस शाम 4 बजे डिपार्चर करेगी कराची स्टेशन से। मिल्लत एक्सप्रेस 17 अब शाम 5 बजे राइट टाइम चलेगी कराची स्टेशन से। तेज़गाम 7 अब कराची स्टेशन से 5:30 पे रवाना होगी। कराची एक्सप्रेस शाम 6 बजे राइट टाइम चलेगी कराची स्टेशन से। ग्रीन लाइन रात 10 बजे रवाना होगी कराची स्टेशन से, राइट टाइम। और आखिरी गाड़ी 1 अब खैबर मेल एक्सप्रेस 10:15 पे राइट टाइम चलेगी कराची स्टेशन से। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको ऐसी इंफॉर्मेशन मिलती रहे। भाई को हर वीडियो को लाइक करें। मैं आपको रोज़ाना हर ट्रेन की अपडेट देता हूँ, इंफॉर्मेशन देता हूँ। ये मेरे एक्सपेक्टेड डिपार्चर्स होते हैं और ट्रेनें इसी एक्सपेक्टेड डिपार्चर पर ही रवाना होती हैं।